अस्सलामुअलैकुम। इस वीडियो में हम देखेंगे कि माउस पॉइंटर को किस तरीके से हम हाईलाइट कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ मेरे पास जहाँ भी मैं क्लिक कर रही हूँ तो वो जगह देखें हाईलाइट हो रही है। इस तरीके से सर्कल बना हुआ है। तो हम इसको विंडोज़ के अंदर कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा कंट्रोल पैनल के ऑप्शन में। सबसे पहले हम गए कंट्रोल पैनल में, देन उसके बाद हमें स्क्रॉल डाउन करना है और माउस के ऑप्शन में आना है। माउस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे पॉइंटर ऑप्शंस के टैब के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इस चेक बॉक्स के ऊपर चेक लगाने हैं। शो लोकेशन ऑफ पॉइंटर व्हेन आई प्रेस द कंट्रोल की। ये जब ही पॉइंटर शो होगा, लोकेशन को शो करेगा। ये आप कंट्रोल की के साथ जब इसको प्रेस करेंगे तो वो लोकेशन शो होने लगेगी। इस तरीके से हम पॉइंटर की लोकेशन को शो करा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफिज़।